गाइज, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल और मैं हूं रुचि। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। सो गाइज, आज का जो टॉपिक है वो है हमारे सर्दी जुकाम को लेकर के। यानी आए दिन जो सर्दी जुकाम आ जाता है उसको हम अपने आप से किस तरीके से दूर रखें। यानी जो आपको सर्दी जुकाम आ गया है यानी चल रहा है उसको कैसे दूर रखें, या फिर आए ही ना उसको कैसे हम अपने आप से दूर रखें, उसका आज मैं एक नहीं दो नुस्खे ऐसे लेकर के आई हूँ जिसके इस्तेमाल से आपको पहले ही दिन में असर दिखेगा। और असर दिखेगा, आपने एक ऐड देखा होगा, बहुत पहले एक ऐड आता था घड़ी सोप का, हाँ साबुन का। उसमें सोप का बाद में पहले पाउडर का आता था, घड़ी, हाँ पाउडर, वॉशिंग पाउडर। तो उसमें ये बोलता था लास्ट में कि पहले इस्तेमाल कीजिए फिर विश्वास कीजिए। यानी बिल्कुल इसी तरीके से मैं आपसे ये कहना चाह रही हूँ कि जब आप किसी चीज को इस्तेमाल नहीं करेंगे जब तक, तो उस पे आपको कैसे भरोसा होगा। तो इस्तेमाल करेंगे तभी तो आप उसकी जो महत्व है या उसका जो बेनिफिट है या जो आपको फायदा करेगा वो आपको समझ में आएगा कि हाँ इन्होंने जो बताया वो सही बताया। तो आप लोग इसको इस्तेमाल कीजिए एंड मैं यहाँ पे गारंटीड हूँ कि ये आपको पहले दिन से ही बहुत अच्छा रिजल्ट देगी। तो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले मेरे चैनल में न्यू है तो जल्दी से बेल आइकन के साथ सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, और ये बिल्कुल फ्री है। और इस वीडियो को लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए। लाइक आप लोग नहीं करते हैं, बहुत कंजूसी करते हैं। लाइक तो जल्दी आता नहीं बल्कि उससे पहले तो डिसलाइक आ जाता है, यानी कि नजर ना लगे मेरी वीडियो को तो आप लोग डिसलाइक दे जाते हैं। चलिए ये भी अच्छी बात है, वीडियो को नजर भी नहीं लगनी चाहिए। तो चलिए इसी के साथ वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, हमें लेना है यहाँ पे एक फ्राई पैन या फिर आप कोई भी बर्तन का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद इसे हल्का सा हमें गर्म होने देना है और उसके बाद हमें यहाँ पे डालना है लौंग। तो मैंने लगभग यहाँ पे इतनी लौंग ली है। आप चाहें अगर इसको स्टोर करके रखना चाहते हैं पाउडर फॉर्म में तो आप इसका लौंग की जो क्वांटिटी है यहाँ पे बढ़ा सकते हैं। और कोशिश कीजिएगा जिन लौंग में आगे फूल हो वही लौंग आप इस्तेमाल करें, क्योंकि फूल वाली जो लौंग होती है वो सर्दी खांसी के लिए सबसे ज़्यादा फायदेमंद होती है। इनको हल्के से अच्छे से हमें रोस्ट करना है ताकि ये अच्छे से फूल जाएं और अच्छे से रोस्ट हो जाएं ये। तब तक हमें इन्हें अच्छे से करना है। जैसे कि आप देख रहे होंगे ये अच्छे से रोस्ट हो गई हैं और अपने साइज से थोड़ा सा बड़ी भी हो गई हैं, क्योंकि हमें इन्हें अच्छे से फुलाना है ताकि ईजिली जब आप इसका सेवन करें तो आपको ये अच्छे से हजम हो जाए और साथ ही साथ इसका जो पाउडर हो वो ईजिली बन जाए। कच्ची जो लौंग होती है वो उतनी अच्छी असरकारक नहीं होती जितनी पकी हुई। फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे आधी लौंग को अलग कर लिया है सेपरेट, और आधे लौंग को अलग से मैंने यहाँ पे उसका पाउडर बना दिया है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि ये जो आधे लौंग है उसको मैंने यहाँ पे पाउडर फॉर्म में कर दिया है, और बाकी जो हमारा आधा लौंग बचा है उसको यहाँ पे सेपरेट किया है और साथ में रखा है यहाँ पे मिश्री। तो मिश्री का क्या यूज है, कैसे से खाना है, चलिए आइए देखते हैं। फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख रहे हैं मैंने आपको बताया कि मैंने यहाँ पे कुछ लौंग लिए और उसको अच्छे से रोस्ट किया। अब पैन में या आप तावे में किसी भी बर्तन में आप उसको रोस्ट कर सकते हैं। रोस्ट करने का मतलब है कि जब वो अपनी स्किन से थोड़ा सा फूल जाए यानी गर्म होके फूल जाए तो आपको वहीं पे गैस को बंद कर देना है। तो थोड़े से अब इस समय सर्दी खांसी का टाइम ही है और जो मेन इस समय चल रहा है उसके जो सिम्टम्स हैं वो काफी कुछ मिलते जुलते हैं सर्दी खांसी से। तो हमें इसी से प्रिकॉशन करना है, खुद की और अपने परिवार की भी। तो छोटी छोटी चीजें, बहुत छोटा छोटा नुस्खा मैं आपके साथ लेकर के आऊंगी और आज भी आई हूँ, और इसको इस्तेमाल करने से एक ही बार में आपको बहुत अच्छा इसका रिजल्ट मिलेगा। तो आपको यहाँ पे लौंग लेना है और साथ में लेना है मिश्री। लौंग जो होती है वो एंटीसेप्टिक होती है, एंटीबायोटिक होती है। लौंग गर्म होती है। लौंग जो होती है सर्दी खांसी में इसका भरपूर इस्तेमाल किया जाता है, बहुत सी दवाइयों में इसका इस्तेमाल किया जाता है, यहाँ तक कि माउथ वॉश में हील के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। और एक बहुत ही अच्छा मतलब लौंग जो चीज है, लौंग जो मतलब ये लौंग, छोटी सी जो लौंग है, इसके इतने फायदे हैं कि आप सिर्फ सिंगल ये एक लौंग भी अगर अपने मुंह में रख के खाते हैं तो भी आपको काफी इससे फायदा होगा।
तो लौंग का आपको यहाँ पे पाउडर इस्तेमाल नहीं करना है। मैं आपको ये चीज़ बता दूं, आपको खड़ी लौंग लेनी है। आप मार्केट में जाएंगे या आपके घर में होगी, क्योंकि मसालों में इसका इस्तेमाल ज़रूर किया जाता है। तो आपको लौंग लेनी है इस तरीके से खड़ी हुई और उसको रोस्ट करना है। और इसमें मैंने यहाँ पे ऐड किया है मिश्री। तो मिश्री जो कि मीठी होती है, लौंग को ऐसे कूचना बहुत थोड़ा सा कड़वा होता है, क्योंकि ये कसेला होता है और कड़वा होता है और काफ़ी इसका कड़वापन कुछ ज़्यादा बाहर निकल के आता है। तो आपको 2 लौंग लेने हैं यहाँ पे इस तरीके से। तो ये रोस्ट किए हुए लौंग है। तो जिनमें फूल हो आगे ध्यान से देखिएगा, फूल इसमें से अलग नहीं होना चाहिए, लौंग के फूल भी होने चाहिए साथ में। और इस तरीके से 2 लौंग आपको लेने हैं और 5 मिश्री के दाने आपको यहाँ पे लेने हैं। मतलब इन मिश्री के दानों में से आपको 5 मिश्री के दाने अपने हाथों में ले लेने हैं इस तरीके से। तो मैंने यहाँ पे 5 मिश्री के दाने और 2 लौंग ले लिए। अब आपको करना क्या है, आपको इन सभी को मुंह में डालना है और खा लेना है। यानी आप ये मत सोचिए कि ये कड़वा है। कड़वा है तो उसके साथ का मैं ऑप्शन भी आपको दे रही हूँ मिश्री। मिश्री आप सर्दी जुकाम में कभी भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बिल्कुल नुकसान नहीं करती है। और चीनी का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें, सर्दी खांसी में चीनी बहुत नुकसान करती है। आप इसकी जगह पे आप मिश्री का इस्तेमाल कीजिए, शहद का इस्तेमाल कीजिए या गुड़ का इस्तेमाल कीजिए। जब भी आपको ऐसा लगे कि सर्दी खांसी जब भी आती है तो एक होता है ना कि हम सिम्टम्स देती है। तो सर्दी खांसी हर एक बीमारी जब भी आती है तो एक सिम्टम्स देती है आपकी बॉडी को। तो इसी तरीके से सर्दी खांसी जब स्टार्ट होती है तो वो भी सिम्टम्स देती है। आपके थ्रोट में हल्का सा पेन होता है, आप खाना खाते हैं तो उसको अंदर लेने में वहां पे गले में खराश होती है, पानी लेने में अंदर करने में वहां पे पेन होता है, तब आपको समझ जाना चाहिए। कुछ लोगों के कानों में खुजली होती है या फिर मतलब अंदर माउथ के अंदर ऊपर साइड में खुजली होना स्टार्ट हो जाती है। तो इसका मतलब होता है कि आपको सर्दी लगने वाली है। तो उसके लिए प्रिकॉशन पहले से ले ले, ज़्यादा बेटर है। तो आपको क्या करना है, पहला जो मैं आपको यहाँ पे बता रही हूँ वो ये है कि इन मिश्री के दानों और लौंग को लेना है और मुंह में रख के इसे खा लेना है कूच के अच्छे से, जैसे मैं कर रही हूँ। तो मैंने यहाँ पे खा लिया है। कड़वापन हल्का सा, आपको थोड़ा सा कड़वापन नहीं लगेगा क्योंकि लौंग थोड़ी सी हार्श होती है, इसलिए आपको ऐसा लगेगा। लेकिन ये बहुत फायदा करेगी आपके, सिर्फ आपकी सर्दी को नहीं, आपकी खांसी को, जकड़न को, चाहे आपकी बलगम वाली खांसी हो या आपकी सूखी खांसी हो या फिर आपके चेस्ट में पेन हो रहा हो, आपके हेडेक में पेन हो रहा हो, सर्दी खांसी से जो भी चीजें आपकी बॉडी में है उन सभी को एक ही बारे में बहुत काफी हद तक ये रिकवर कर देगी। अब बढ़ते हैं अपने दूसरे स्टेप पे। तो दूसरा जो स्टेप है वो, इसमें से मैंने कुछ लौंग यहाँ पे निकाल लिए थे जैसे कि मैंने आपको बताया वीडियो में, और उसको मैंने यहाँ पे क्रश कर दिया, मतलब अच्छे से इसका पाउडर बना दिया। आप मिक्सी में बना लीजिए पाउडर या फिर आप इसको इस तरीके से कूट लीजिए, ये पाउडर बन जाएगा। आप इस पाउडर को बना के रख सकते हैं, जब भी इस्तेमाल करना हो थोड़ा सा पाउडर आप निकालिए और उसमें ऐड कीजिए हनी यानी कि शहद, और उसके साथ आपको दिन में 3 बार इसको चाटना है। यानी कि थोड़ा सा, बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा थोड़ा आपको ले करके दिन में 3 बार इसको करना है। तो इसको हम ले लेते हैं पहले यहाँ पे। तो हम थोड़ा सा इसमें से जो मैं आपको यहाँ बताने के लिए, तो मैंने इतना जो लौंग है कूटी हुई उसको ले लिया है और इसमें हम ऐड करेंगे हनी यानी कि शहद, और इसको हम इसमें ऐड करेंगे। जब आप मिश्री के साथ इसका सेवन करेंगे तो बिल्कुल आपको थोड़े टाइम के लिए लगेगा तीखा, तीखा नहीं, कड़वा, एक हल्का हल्का सा हील टाइप का आपको लगेगा, बट थोड़ी देर बाद ये बिल्कुल नॉर्मल हो जाएगा। तो अब इसमें लेना है आपको हनी यानी कि शहद, और इसमें मिक्स कर लेना है। इस तरीके से, और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है।
आप चाहे तो फिंगर की मदद से, नहीं तो स्पून से ही आप इसको चाट सकते हैं। मतलब इसको चाटना ही है, तो वर्ड थोड़ा सा आपको ये अलग वो थोड़ा सा ऑकवर्ड लग रहा होगा, बट अगर हम बात करें तो ऐसे ही करना है। तो मैं यहाँ पे इतना ले रही हूँ, तो या इससे भी कम, मतलब दिन में 3 बार आपको बस इतना, ठीक है, इतना आपको लेना है और इसको इस तरीके से खा लेना है। दिन में 3 बार इसको करना है। इन दोनों में से कोई भी नुस्खा आप चाहें, जो आपको इजी लगे, जो आपको अच्छा लगे, वो आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं 110% यहाँ पे एकदम श्योर हूँ कि इसको इस्तेमाल करने से एक ही बार में आपके जितने भी सर्दी खांसी के प्रॉब्लम होंगे ना, वो सब गायब हो जाएंगे। बहुत आपको रिलीफ मिलेगा। आपकी पूरी बॉडी में अगर पेन वगैरह हो रहे, उससे भी बहुत आराम मिलेगा केवल इसको इस्तेमाल करने से। और एक बात हमेशा ध्यान रखिएगा, चीनी का इस्तेमाल सर्दी खांसी में बहुत कम कीजिएगा। चीनी हमारे सर्दी खांसी को बहुत ज़्यादा तेजी से बढ़ा देती है। इन 3 चीज का इस्तेमाल आपको करना है, मिश्री का, शहद का या फिर गुड़ का। ये 3 चीज अगर आपने सर्दी खांसी में सेवन किया तो बहुत ही जल्दी आपकी सर्दी खांसी रिकवर हो जाएगी। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, और अगर अच्छी लगी हो एंड यूजफुल हो, सबसे मेन चीज ये सबसे इतनी जरूरी चीज है एंड बहुत ही कॉमन छोटी चीज है कि सभी के घर में होती है। तो इसको जितने ज्यादा लोग देखें, जितने ज्यादा लोगों को आराम मिलेगा, उतना ही अच्छा है। और जिस टाइप का इस टाइम माहौल है, उसके हिसाब से तो हम सभी को एकदम क्योर रहना चाहिए। सर्दी जुकाम बिल्कुल किसी को नहीं होना चाहिए, क्योंकि बहुत ही डाउट का सिचुएशन हो जाता है जब सर्दी जुकाम हमें सिम्टम्स इस तरीके से दिखते हैं। तो इसको इस्तेमाल कीजिए, अपने पड़ोसियों को बताइए, अपने घर वालों को बताइए, इसको शेयर कीजिए और लाइक कीजिए। चलिए फिर से मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। बाय बाय।